जिसका नाम है लिसन बाय बियॉन्स और उस टाइम वो सिर्फ 8 साल की थी. तो सबसे पहले हम सॉन्ग सुन लेते हैं, उसके बाद डिस्कस करेंगे. सो लेट्स गेट स्टार्ट. Maksudnya kapan Bapak sadari kalau putri Bapak ini punya bakat yang luar biasa? Umur 2 tahun. Dari umur 2 tahun? Awal tahu putri menyanyi itu sebenarnya sejak umur 2 tahun ya, Nak ya. Udah bisa ngikutin lagu ya, sesuai dengan nadanya. Walaupun dengan keterbatasan yang dia miliki, saya merasa Tuhan pasti punya rencana buat dia. Masih lemes? Putri lahir kandungan usia 6 bulan. Jadi 6 bulan 8 hari dibenerin. Mamanya plasenta previa, terus waktu itu pilih ibunya atau anaknya kata dokternya. 3 bulan dia di rumah sakit, di inkubator, keluar-keluar, ya itu ada sedikit kerusakan di mata. Udah siap ya? Iyalah, putri semangat deh. Bener ya? Saya bersyukur punya anak seperti putri gitu. Ada satu kata-kata yang bikin saya nganterin dia ke situ, yaitu bahwa apa, walaupun putri nggak bisa ngelihat, tapi putri pengen dilihat banyak orang. Kalau misalnya penyanyi Indonesia yang putri suka siapa? Tante Anggun. Ini PR gede loh, Tante Anggun, ntar nonton. Bikin yang terbaik ya. Bagus ya. Sukses. Nyanyi yang bagus ya. Oke, selamat. Listen to the song here in my heart. Already I start the click of me. Listen to the song from deep within. It's only beginning to find relief. All my dreams still hurt. Did my love be frozen inside and turn into your own? Or could you want to listen? Nice. मतलब बचपन से ही, तभी तो इनको बॉर्न आर्टिस्ट बोला जाता है. मतलब बचपन से ही वो कमाल की आर्टिस्ट है. Putri. Iya, Tante.
Oke, Putri sama bersama dengan ayahnya. Iya. Mana mamanya Putri? Wow, lengkap ya. Boleh bersama dengan papanya juga di situ. Ya. Putri di usia 8 tahun tadi sudah membawakan satu lagu ya. Beyonce ya. Iya ya, itu favorit kamu? Iya. Oke. Baik, ini ada mamanya Putri dan ada papanya juga. Hai, apa kabar? Mama, Papa Putri, Anda adalah orang tua yang sangat beruntung bisa memiliki anak perempuan di usia 8 tahun dengan kualitas suara yang luar biasa. Yang malam ini kita lihat. Putri, boleh aku lihat senyum kamu enggak? Kamu cantik sekali loh. Boleh tepuk tangan ya. Dan siapa yang mendorong Putri untuk ikut di Indonesia's Got Talent? Sendiri. Kamu tahu dari mana? Dari internet. Internet. Dari TV. Dari TV. Halo Putri. Halo. Halo Mas, Mbak. Ini Putri diberikan apa? Sebuah bakat yang istimewa oleh Tuhan. Mudah-mudahan bakat ini dijaga dan bisa membuat banyak orang terhibur di Indonesia. Aduh. Putri. Iya. Kamu suaranya bagus. Terima kasih. Bikin aku ngiri soalnya aku gak bisa nyanyi lagu itu kayak kamu. Selamat buat bapak ibunya. Anaknya sangat amat sangat berbakat. Dan semoga akan terus digali bakatnya. Saya nggak pernah dengar. Kamu luar biasa, Putri. Terima kasih. Bagaimana dengan teman-teman juri? Langsung. Supaya lebih jelas lagi, untuk semua yang hadir di sini. Ya, tampaknya saya tidak perlu untuk bertanya lebih banyak lagi. Mungkin juga pemirsa di rumah juga sudah bisa mendengar dan melihat. Dan sepertinya kita sudah langsung saja menentukan apakah kamu akan pulang atau lanjut. Segera kita akan तो गाइस ये था वीडियो और सीरियसली मतलब जैसा इनको सब लोग बोलते हैं कि ये मतलब बॉर्न स्टार है और सच में बचपन से इन्होंने 8 साल की एज में इस तरीके से गाना आउटस्टैंडिंग मतलब जितनी भी ऑडियंस थे सबको गूज़बम्स आ रहे थे सब लोग इमोशनल हो रहे थे और एक मतलब बहुत ही आपको आप कह सकते हो आप जब भी इनकी कोई परफॉर्मेंस देखते हो तो आप बहुत मोटिवेट फील करते हो सीरियसली इनको देख के बहुत ज्यादा इंस्पिरेशन मिलती है कि
ये अगर इस तरीके से ये काम कर रहे हैं तो हमें भी मतलब हम तो बहुत कुछ हमारे पास है लेकिन फिर भी लोग थोड़े से नाखुश हो जाते हैं या कुछ ऐसा हो जाता है, लेकिन इनसे हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है कि उनकी वॉइस, और वो 8 साल से और इससे पहले से भी ये गाना गा रही है, बचपन से ही गाना गा रही है। डैडी ने बताया कि ये 2 साल की थी तब से ये गाना गा रही है, और आप सोचिए कि कितनी टैलेंटेड है वो, इतना कुछ उन्होंने टफ देखा है बचपन से और उस टफ टाइम के साथ वो इतनी ज्यादा खुश रहती है। आप देखिए उनकी जो स्टेज प्रेजेंस है वो इतनी ज्यादा कमाल है, हर कोई उनको देख के और ये फील करता है कि हाँ कितनी अच्छी वॉइस है इनकी, या फिर ये कितना खुश है उसे, मतलब उनकी जो स्टेज प्रेजेंस है ना सबसे ज्यादा कमाल की वही है, क्योंकि हमने इनकी दूसरी स्टेज परफॉर्मेंस देखी है। इससे पहले हमने जो इनका अमेरिकाज गॉट टैलेंट था उसकी परफॉर्मेंस देखी थी, और इस टाइम तो ये सिर्फ अभी तो 8 साल की, मतलब 8 साल में इतने कॉन्फिडेंस के साथ बियॉन्से का गाना परफॉर्म करना इतनी सारी ऑडियंस के सामने, मतलब और सबको उस टाइम पता लग गया था कि ये मतलब बहुत कुछ बड़ा नाम करने वाली है, और सीरियसली उन्होंने करके भी दिखाया है, और अभी तक भी उनकी सिंगिंग और जिस तरीके से वो गाती है और अपने हर शब्द के साथ जो इमोशन होता है उनको वो दिखाती, तो ये सबसे बड़ी बात है इनकी गायकी के अंदर के लोग कनेक्ट फील करते हैं। और इसमें भी हमने देखा कि लोगों की आंखों में आंसू थे, लोग रो रहे थे, ये नहीं कि मतलब उनकी जो जैसे कि पुत्री को उनको दिखता नहीं है तो ये सोच के वो रो नहीं रहे थे, नहीं है ये उनका गायक के साथ उनके टैलेंट के साथ लोग कनेक्शन कनेक्ट करके फिर उनकी आंखों में आंसू आ रहे थे कि सीरियसली खुश हो रहे हैं लोग कि हाँ बच्ची इतनी टैलेंटेड है, और अभी तो मतलब पुत्री एरिया नहीं उनको हर कोई जानता है, वो ग्लोबली उनकी एक पहचान है। और थैंक यू सो मच कि आपने मैं ये वाला वीडियो सजेशन दिया, कि हमें बिल्कुल आइडिया नहीं था कि उन्होंने 8 साल की उम्र में इंडोनेशिया गॉट टैलेंट में जाके परफॉर्म किया है, तो सीरियसली थैंक यू सो मच। आप हमें ऐसे ही पुत्री के और भी सॉन्ग्स के ऊपर रिएक्शन दीजिए, सॉरी सजेशन दीजिए, तो हम उसके ऊपर रिएक्शन लेके आएंगे। बाकी इस वाले परफॉर्मेंस की बात करें तो हमेशा की तरह आउटस्टैंडिंग, मजा आ गया मुझे पूरा परफॉर्मेंस देख के। आपको ये वीडियो कैसा लगा वो प्लीज आप हमें कमेंट करके जरूर बताना, और इस वीडियो का ओरिजिनल लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहां जाकर आप चेकआउट कर सकते हैं। अभी करते हैं इस वीडियो का एंड, आई होप आपको वीडियो पसंद आएगा, पसंद है तो वीडियो को लाइक करना, चैनल बनाना, चैनल को सब्सक्राइब करना, कमेंट करना, सजेशन देना, और अपना सपोर्ट इस चैनल को बनाए रखना। जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, बाय।